लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे खांसी का देसी इलाज क्या है, क्या यूज करना है, क्या आयुर्वेदिक तरीका है, मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगा, आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं। जैसे जैसे मौसम बदल रहा है और हम सभी गर्मियों से ठंड के मौसम में प्रवेश कर रहे हैं, जो लोग सर्दी खांसी की चपेट में आ रहे हैं, हालांकि ऐसा होना आम बात है, क्योंकि जब मौसम में परिवर्तन होता है तो इस दौरान वातावरण में हानिकारक संक्रमण के बैक्टीरिया, केमिकल और प्रदूषण के कण की मात्रा बहुत अधिक बढ़ जाती है। इसके अलावा मौसम में परिवर्तन के साथ हमारे शरीर को ढलने में भी थोड़ा समय लगता है, इसलिए हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी इस दौरान काफ़ी कम हो जाती है। इस दौरान लोग सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार और वायरल संक्रमण की चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं। बाकी सभी समस्याएं तो उपचार लेने से ठीक हो जाती हैं, लेकिन जिन लोगों को खांसी की समस्या रहती है, उनकी परेशानी जल्दी हल नहीं होती है। खांसी की समस्या कई कई दिन तक बनी रहती है। लोगों को खांस कर बुरा हाल हो जाता है। इससे गले में सूजन, छाले, गले में घाव और दर्द आदि की समस्या हो जाती है। ऐसे में लोग इस बात को लेकर के काफ़ी परेशान रहते हैं कि आखिर खांसी से जल्द छुटकारा कैसे पाएं। आपको बता दें कि शहद और अदरक का सेवन करने से आपकी खांसी जल्दी ठीक हो सकती है। अदरक और शहद खांसी के इलाज के लिए रामबाण उपाय साबित हो सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, इनकी मदद से आपको इम्यूनिटी मजबूत बनाने के साथ कई अन्य आम समस्याओं से बचाव भी हो सकता है। बस आपको इनके प्रयोग का सही तरीका पता होना चाहिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ। अदरक और शहद के खांसी का इलाज कैसे करें आपको बता रहा हूँ, और साथ ही ये भी बता रहा हूँ कैसे फायदेमंद है खांसी में अदरक और शहद। अदरक और शहद दोनों में ही कई औषधि गुण होते हैं। इनमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी फंगल, एंटी वायरल और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं। ये गले की सूजन को कम करके जलन को शांत और दर्द को दूर करने में मदद कर सकते हैं। इनका सेवन करने से इम्यूनिटी मजबूत होती है। ये हानिकारक संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। दिन में 2-3 बार अदरक और शहद को साथ में लेने से आपको जल्द खांसी से छुटकारा मिल सकता है। अदरक और शहद से खांसी का इलाज। अदरक और शहद कैसे खाएं आपको बता रहा हूं। एक छोटा टुकड़ा अदरक को अच्छी तरह कूटें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसको चबा चबा कर सेवन करें। अदरक और शहद की चाय पिएं। आपको एक बार 1 कप पानी में अदरक कूट कर उबालना है, मतलब एक छोटा अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको पानी में डाल के उबालना है। इसे छान लें और थोड़ा गुनगुना होने दें। इसके बाद इसमें शहद मिलाकर पिएं। सौंठ और शहद का सेवन करें। आप दिन में 2-3 बार 1 चम्मच शहद में सौंठ पाउडर और 1-2 काली मिर्च को चबा चबा कर खा सकते हैं। इस तरह सेवन करने से आपको जल्द खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।